पापा घबराओ मत, मैं इन चोरों को देख लूंगा। अरे बेटा कहाँ हो तुम बेटा? दोस्तों ये है पार्ट 2। अब ये छोटा बच्चा अपने पापा को बोलता है, आप टेंशन न लो, मैं इन चोरों को घर लेकर आता हूँ, आप तैयार रहना, और फोन रख देता है। अब इधर पापा सोच में पड़ जाता है कि मेरा बच्चा कहाँ है, कुछ भी नहीं बताया। अब ये बच्चा चुपके से फोन को जहाँ से उठाया था वहीं रख देता है और चोरों के साथ मिलकर खाने लगता है। अब खाना खत्म होने के बाद चोरों को बोलता है, मेरी बात सुनो, मेरे पापा के पास पैसे नहीं है तो क्या हुआ, मेरी मम्मी के संदूक में बहुत सारे पैसे हैं, मैं तुम्हें वहाँ ले चलूं, तुम उठा लेना। अब बच्चे की बात सुनकर दोनों चोर मुंह जुटाकर बात करने लगता है कि बच्चे मन के सच्चे होते हैं। चलो इसके साथ अब दोनों चोर बच्चे के साथ इसके घर पहुंच जाते हैं। अब चोर पूछता है कहाँ है पैसे वाला बक्सा। तभी घर के अंदर से बच्चे का पापा पूरी तैयारी के साथ निकलता है। अब बच्चा अपने पापा के पास चला जाता है और बोलता है, ये रहा चोर, मारो इसे। अब दोनों चोर की बहुत कुटाई होती है।